नमस्कार दोस्तों, जय मैकेनिक। मेरे सामने एक बाइक है पैशन प्रो। और पैशन प्रो में क्या है कि टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही है। इसके लिए टैपिड भी देख लिया, टाइमिंग चेन डाल दिया, टाइमिंग चेन बड़ा छोटा, रोलर, आगे वाला स्पॉकेट, पूरा कंप्लीट सेट डाल दिया गया, बांसुरी डाल दिया गया, यानी जो जो काम समझ में आता है सब कुछ काम कर दिया गया, सब कुछ चेक कर लिया गया। टैपिड एक बार, दो बार, तीन बार सब कुछ कर, लेकिन फिर भी साउंड है। और ये एक भैया हैं और वो गाड़ी बना के लाए हैं, और ये गाड़ी खुद इन्हीं की है, आप ही है। हाँ, और ये बाइक इन्हीं भैया की है। और हम पूछ लेते हैं क्या क्या डाला है। आप बता दीजिए क्या क्या डाला है। ठीक है, क्या क्या पार्ट डाला बताओ। इसमें टाइमिंग चेन, रोलर, छोटा रोलर, बड़ा रोलर, बांसुरी, चिड़िया और क्रैंकी की बेयरिंग और केम बेयरिंग, मतलब पूरा सेट, टाइमिंग चेन सेट भी डाला गया, सब काम किया गया। इंजन का पूरा काम भी हुआ। उसके बाद भी वो आवाज़ नहीं आ रही थी। आवाज़ बराबर वही आवाज़ आ रही है, आवाज़ जा ही नहीं रही थी। इसमें यानी टाइमिंग चेन जैसा साउंड आ रहा, उसको आपको सुनाते हैं कैसा साउंड आ रहा, फिर आपको दिखाते हैं। तो मेरे मित्र इसमें साउंड आ रहा वो दिखाते हैं। तो मेरे मित्र ये साउंड है, और ये साउंड देखिए अभी आपके सामने। अगर हम ये बोल्ट लूज करते हैं 10 नंबर वाला तो ठीक हो जाता है। एक बार बोल्ट लूज करके दिखाते हैं, देखिए बिल्कुल सही हो जाता है। मेरे दोस्त, यानी इसमें वो हमने ऐसे कर दिया, सही हो गया। लेकिन फिर भी क्या होता है कि इसमें इस तरीके से ये, अगर हम इसमें एक वाशर नहीं लगा, वाशर लगा देंगे तब हो सकता सही हो जाए। लेकिन हमने ऐसा करके देखा और सही नहीं हुआ। ठीक, अब हमको क्या करना है, इसमें इसको आपको दिखाते हैं। बोल्ट खोलिए भैया, आपको यानी दिखाते हैं जो कि इसमें एक वाशर लगा हुआ है। देखिए दोस्त, एक वाशर लगा हुआ है, लेकिन वाशर लगाने के बावजूद भी नहीं, और बोल्ट भी बिल्कुल सही, ऐसा भी नहीं बोल्ट घिस गया हो। ठीक, बोल्ट दिखाओ भैया, बोल्ट देखिए, बोल्ट बिल्कुल फर्स्ट क्लास बोल्ट है। यानी ऐसा भी नहीं कि बोल्ट बिल्कुल घिस गया हो, किसी यानी ऐसा भी नहीं कि बोल्ट ख़राब हो। ठीक है, यानी बोल्ट काम का, लेकिन फिर भी साउंड इसमें आ रहा, और वाशर भी लगा हुआ इसमें। ठीक है, लेकिन फिर भी अब क्या करते हैं, इसमें बोल्ट दूसरा चेंज करते हैं, क्योंकि इस बोल्ट में हमने वाशर लगा के देखा, ऊपर नीचे करके देखा नहीं, लेकिन अब दूसरा बोल्ट लगा के तब दिखा रहे हैं आपको। क्योंकि जब कभी आपको ऐसी समस्या हो तो आप उसको समझिए कि अगर प्रॉब्लम है तो उसको ऊपर नीचे आगे पीछे करके देख लिया जाता है। ठीक है, अब देखिए दूसरा बोल्ट आपके सामने लगा। अब हम आपको फिर से स्टार्ट करके तब दिखाते हैं कि साउंड सही हो गया या नहीं। अब मेरे मित्र देखिए, अब आपको साउंड सुनाते हैं कि साउंड सही हो गया या नहीं। तो मेरे मित्र ये किरकिराहट की जो आवाज़ थी, किलकिल किलकिल कर रही थी, वो बिल्कुल सही हो गया 100%। लेकिन देखिए एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, और ये मिस्त्री भैया हैं, लेकिन फिर भी जब तक यानी आपको अनुभव ना तब तक परेशान। लेकिन जब कभी आपको सारी चीज़ कर लेते हैं और आपको नहीं समझ में आता, तो ये आपको बोल्ट भी चेक करना है। और बोल्ट अगर नहीं सही हो रहा वाशर वगैरह लगा करके, तो आपको बोल्ट दूसरा लगा देना है, उससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मेरे मित्र, मेरे पास जो भी जानकारी थी टाइमिंग चेन के विषय में बताना चाहा। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।